भगवते वासुदेवाय। जे कहा धन खाइले पाप हुए गार्गव आज कहते जिते गोपाली डाकुंट गार्गव मुनि को जे मो घर को आस मो राज्य राजभोग कर मु तुम सेवा करी तुम्हें मोर स्वामी से गार्गव ऋषि कहते ना मुझे जापर कहीं स्त्री धन को जो मैंने खाती से मैंने जन्म जन्म नर्क भोग करती जो मैंने माता धन को खाती से मैंने अधम संतान होती जो मैंने ज्येष्ठ भ्राता धन को खाऊ था से मैंने मध्यम धरणर फलप्राप्ति होता है आ जो मैंने पितांकर धन रहंती पितांकर संपत्ति रहंती पितांक संपत्ति छड़ा आउ का संपत्ति मन बलांती से पुत्र केवल सुयोग्य संतान होता से पुत्र केवल सुयोग्य होता आउ ग्रामे ग्रामे तांकर ना प्रचार होता है तेणु आज सुंदर कथा गार्गव मुनि कहते गोपाली की हे गोपाली मते मते जीवा को बाध्य कराओ ना मुझे तुम सहित जापर गोपाली कहीं तुम सहित तो गले मोर मत पाप भोगापी पड़ो जाणी जाणी मुप को भोग पारिनी एत धर्म करवदेव महादेव आशीर्वाद प्राप्त करशीर्वाद मोर जमी पापर परिणत न हो जाऊ तेणु तुम्हें कौन चाहू मु पापर भागी हुए एत कथ बुझौं गोपाड़ी की तेणु गोपाड़ी कौन कहते बेल काल जाणी तुम्बे मिलियांब आगे बलवंत पुत्र तेणु प्रसवी बजोगे गोविंद माधव कृष्ण त्रिमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण त्रिमधुसूदन उभयंक नु मते बढ़ला पीरती तुम्भ कहते जानिलु एवे तुम्भ नीति तुम कहते जानिलु एवे तुम्भ नीति तुम्भ कहते जानिलु एवे तुम्भ नीति न जानियो संग संग कले दोष नाही जानु जानु पाप कले निशे नाश जाई जानु जानु पाप कले निशे नाश जाई जानु जानु पाप कले निशे नाश जाई तेणाजी गार्गव कहते हे गोपाली ये हूँ ईश्वरंकर घटना ईश्वर मते कही अर्धरात्र गोटे कन्या आसीबो आउ से कन्या जनक तुमर स्त्री आमें ता सहित प्रीति करिव आपरे से जो संतानटी प्राप्ति करने इच्छुक अच्छा से तांकरी ठारू गोटे सुंदर संतान जात हब जे कि तुमर मनस्कामना को पूर्ण करिव ईश्वर मते कही किंतु कही नथिले से कौ जातिर से कौ कुलर से कौ धर्मर तापरे तुम्हें जितेबले आसिल सेते बड़े मुझे अपेक्षा कर रही थी केते बड़े तुम्हें आसीबो सेते बड़े जानी नथिली तुम्हें किए तुम्हें कौ कुलर जानी नथिबा बेले तुम सहित मु प्रीति कली आमर चारी चारी आखिर मिलन घटिला अंग अंगर मिलन घटिला ता पूर्वर मु पचारी पारि नथिली तुमर कुल कौन गोत्र कौन जाति कौन तेणु जेतेबले तुम्हें काम ज्वाळारे अतिष्ठ होतुलो सेतेबले मुझ काम ज्वाळारे अतिष्ठ होती तुमको पाइबा चाहूली सेत दुई जनकर मिलन घटी किंतु सेतेबले परिचय जणा नथिला आमे जणे के गुरुवार करूछि गुरुवार रे आमिष भक्षण करिबा कथा नुहे तेणु गुरुवार रे आमिष खाऊनी तेणु आमे जदि कोनोसी कारणवशत से गुरुवार दिन आमिष को भक्षण करदे ताहले सेठी किछि दोषाभाव नथिबो जदि गुरुवार मने नाही आमिषटी पार्टी रे बाजी जाइछि तापर मने पड़गला जे मु आमिष खाइदेली संगे संगे ताकू वर्जन करिबा दरकार जे पर्यंत जानि नथिले सेते बेले खाइदेले किंतु जेतेले जानिबा परे जदि आमे खाइदबा ना ताठारु बड़ पाप आउ किछि नाइ तेणु आमिष भक्षण करदे गोटे बार रे जेकोनसी बार हो आमे जेकोनसी बार को मानुथिबा किबा जो माने आमिष खाऊ नथिबे से माने जदि आमिष
ଅଜାଣତରେ ଗୋଟିଏ ଖାଉ ଖାଉ କୌଣସି ସ୍ୱାଦ ଜିନିଷରୁ କୌଣସି ତରକାରୀରୁ ଟିକିଏ ଆମିଷ ବାହାରିଗଲା, ସେଥିରେ ପାଟିରେ ପଶିଗଲା, ସେଥିରେ ଦୋଷାବହ ନଥାଏ, କାହିଁକିନା ସେଇଟା ଅଜାଣତରେ ହୋଇଯାଇଛି। ଜାଣିସାରିବା ପରେ ତାକୁ ଯଦି ଆମେ ପୁଣି ଥରେ ଭକ୍ଷଣ କରନ୍ତି ତାହେଲେ ସେଇଟି ପାପ ହୋଇଯାଏ, ସେଇଟି ପାପ ହୋଇଯାଏ। ତେଣୁ ଆଜି କହୁଛନ୍ତି ଗାର୍ଗବ ଋଷି, ତେଣୁ ଅଜାଣତରେ ମୁଁ ତୁମର ଜାତି କୁଳ ଗୋତ୍ର ନ ପଚାରି ଯେତେବେଳେ ତୁମ ସହିତ ମୁଁ ପ୍ରୀତି କଲି ସେତେବେଳେ ଜାଣିନଥିଲି ତୁମେ କିଏ। ଈଶ୍ୱର କହିଥିଲେ ତୁମ ସହିତ ମୋର ଭେଟ ହେବ, ତେଣୁ ତୁମ ସହିତ ମୋର ଭେଟ ହୋଇଗଲା। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଜାଣିସାରିଲିଣି ତୁମେ ହେଉଛ ଅସୁର ବଂଶର, ତେଣୁ ମୁଁ ତୁମ ଗୋତ୍ରକୁ କେମିତି ବା ଯାଇପାରିବି, ମୁଁ କେମିତି ବା ଯାଇପାରିବି। ତୁମ୍ଭେ ଆମ୍ବର କୁଟୁମ୍ବ ଆମ୍ଭେ ବନ୍ଧୁ ଅଟୁ, କିଛି ଦିନ ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ସିନା ଯାଇ ଭେଟୁ, କିଛି ଦିନ ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ସିନା ଯାଇ ଭେଟୁ, କିଛି ଦିନ ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ସିନା ଯାଇ ଭେଟୁ। ଏବେ ତୁମ୍ଭର ନଗ୍ରକୁ ବେଗ ହୋଇ ଯା ଯା, ଜନ୍ମ ହେଲେ କୁମରକୁ କର ତୈ ରାଜା, ଜନ୍ମ ହେଲେ କୁମରକୁ କର ତୈ ରାଜା, ଜନ୍ମ ହେଲେ କୁମରକୁ କର ତୈ ରାଜା। ଏତକୁ ଅନ୍ୟମନ ନ କର ଶୁଭ୍ରକେଶୀ, ଏହା କହିଣ ମୌନ ହେଲେ ଗର୍ଗ ଋଷି, ଏହା କହିଣ ମୌନ ହେଲେ ଗର୍ଗ ଋଷି, ଏହା କହିଣ ମୌନ ହେଲେ ଗର୍ଗ ଋଷି। ଏଥର ବୁଝାଉଛନ୍ତି ଗୋପାଳୀ, ତୁମେ ଯାଅ, ମନ ଭିତରେ ଆଉ କୌଣସି ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ନ ରଖି, ମନ ଭିତରେ ଆଉ କୌଣସି କିନ୍ତୁ ନ ରଖି ତୁମେ ଚାଲିଯାଅ। ଆଉ ଯେଉଁ ପୁତ୍ର ସନ୍ତାନଟି ଜନ୍ମ ହେବ ତାକୁ ତାକୁ ଟିକିଏ ଭଲରେ ପାଳିବ, ଭଲରେ ରକ୍ଷଣାବେକ୍ଷଣ କରିବ, ସେ ଜନ୍ମ ହଉ ହଉ ସେ ବଡ଼ ହୋଇଯିବ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ବଡ଼ ହୋଇଯିବ ସେତେବେଳେ ଏ ରାଜ୍ୟକୁ ଏ ରାଜସିଂହାସନରେ ତାକୁ ଅଭିଷିକ୍ତ କରେଇଦେବ, ତାକୁ ରାଜା କରେଇଦେବ। ଏଥର ଯାଅ ଗୋପାଳୀ। ଏଥର ଗୋପାଳୀ କହୁଛନ୍ତି, ସ୍ୱାମୀ ମୁଁ ତୁମର ସମସ୍ତ କଥାକୁ ବୁଝିପାରୁଛି, ଯଦି ତୁମେ ନ ଚାହୁଁଛ ମୋ ସହିତ ଯିବା ପାଇଁ ତାହେଲେ ମୁଁ ଆଉ ବାଧ୍ୟ କରିବିନି। ଯାହା ବିଧିର ବିଧାନ ଥିଲା, ଯାହା ଦୈବ ଘଟଣା ଥିଲା, ତାହା ତ ସବୁ ଘଟିଗଲା। ତେଣୁ ଏ ଶେଷ ଜୀବନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ଏ ଶେଷ ଜୀବନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମୁଁ କେବଳ ତୁମକୁ ହିଁ ଭଜୁଥିବି, କାହିଁକିନା ତୁମେ ମୋର ଇହ କାଳ ପରକାଳର ଦେବତା, ତୁମକୁ ହିଁ ପୂଜୁଥିବି ଶେଷ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ତେଣୁ ଆଜି ବିଦାୟ ନେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ଗାର୍ଗବ ଋଷି, ବିଦାୟ ନେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ମୁନି ବଚନ ବଜ୍ଞା ମୁଁ କି କରିପାରି, ଏ ମନ୍ତ ମନେ ବିଚାରି ସେ ଗୋପାଳି ନାରୀ। ଗୋବିନ୍ଦ ମାଧବ କୃଷ୍ଣ ଶ୍ରୀ ମଧୁସୂଦନ, ଗୋବିନ୍ଦ ମାଧବ କୃଷ୍ଣ ଶ୍ରୀ ମଧୁସୂଦନ। ନମସ୍କାର କରି ତୈ ବାହାର ହୁଅ, ନିଜ ରାଜେ ପ୍ରବେଶିଲା ରଥରେ ଆରୋହି, ନିଜ ରାଜେ ପ୍ରବେଶିଲା ରଥରେ ଆରୋହି, ନିଜ ରାଜେ ପ୍ରବେଶିଲା ରଥରେ ଆରୋହି। ଆଜି ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର କଥାବାର୍ତ୍ତା ସରିଗଲା, ସେଇ ବ୍ରହ୍ମ ଗୁମ୍ଫା ଭିତରୁ ଦୁଇ ଜଣ ବାହାରି ଆଜି ଗାର୍ଗବ ଋଷି କହୁଛନ୍ତି, ଯାଅ ଗୋପାଳୀ ତୁମେ ନିଜ ରାଜ୍ୟକୁ ଫେରିଯାଅ, ମୁଁ ମଧ୍ୟ ମୋ ରାଜ୍ୟକୁ ଚାଲିଯାଉଛି। ଗୋପାଳୀଙ୍କ ଆଖିରେ ଆଖିରେ ଲୁହ, ଯେଉଁ କାମନା ଜ୍ୱାଳା, କାମନା ଜ୍ୱାଳାରେ ଅନ୍ଧ ହୋଇଯାଇଥିଲେ, ଆଜି ଆଜି ସ୍ୱାମୀକି ପାଇଲେ ସତ, କିନ୍ତୁ ସ୍ୱାମୀକି ଆଜି ହରେଇଦେଲେ, ସ୍ୱାମୀକି ଛାଡ଼ିକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି। ତେଣୁ ଆଖିରେ ଆଖିରେ ଲୁହ, ଗୋପାଳୀଙ୍କ ସହିତ ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲେ ରଥ ନିକଟରେ, ରଥ ଉପରେ ବସେଇ ଦେଲେ ଗୋପାଳୀଙ୍କୁ, ରଥ ଉପରେ ଗୋପାଳୀ ବସି ଆଖିରୁ ଲୁହ ଝରଉଛନ୍ତି। ଏଥର ଗାର୍ଗବ ଋଷି ନିଜର ଆଖିର ଲୁହକୁ ପୋଛି ଫେରି ଆସୁଛନ୍ତି। ଗାର୍ଗବ ଋଷି
धीरे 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 सारथी रथ बाहिनी चलीगला निज राज्य जाए पहुँची गले रथर ओल्ल निज गृह को प्रत्यावर्तन करखिरे आखि लुह मनरे केवल गार्गव ऋषि कथा मनरे केवल से मुहूर्तर स्वप्नर कथा आज भाली होती गोपाली आज गोपाली निज राज्य प्रवेश कले मुहरे हरस नाई कहीं स्वामी की जिते बड़े छाड़ दी आसिले किंतु गर्भरे से गर्भस्थ संतान ताकु नहीं आसी ए राज्यवासी जिते बड़े जानवे सेते बड़े कौन कहिबे तेणु एक भावुंट आज जदि स्वामी आसी था स्वामी जदि सांगरे आसी था कहीं गणिका बोली कही न था किंतु आज प्रत्येक मुहरे समस्ते कहिबे जे आम राजा होती गणिका ए व्यथाटा बहुत कष्ट दबो से आज तर मन दुख निज उआसरे जाई पहुँची जाइछंती जेतेबेले राजांकर आगमन देखिले राज्यवासी माने समस्ते खुशी हो जाइछंती जे आम राजा फेरी आसीछंती नवर भितरे पशि सारी नित्य कर्म भक्ति अभक्ति जे मन्ते अछि पूर्व धर्म गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन दिनु दिन गर्भ तार हेला वर्धमान ए सनक कृत्य केही न जानती आन ए सनक कृत्य केही न जानती आन ए सनक कृत्य केही न जानती आन तेणु दिन परे दिन दिन परे दिन जेतेबेले गड़ी चलिला सेतेबेले समस्ते धीरे धीरे जानी पारिले धीरे धीरे जानी पारिले जे राणीकर गर्भरे संतान अछि तेणु आज पात्र मंत्री सभासद वर्ग समस्ते आश्चर्य हो जाइछंती ये कौन आम राजा तो विवाह करिनाहंती गर्भरे संतान कोठु आसिला ये कथा मने मने चिंता करुछंती समस्ते किंतु केही कहि पारु नाहंती पात्र मंत्री आस्थान रे थांती जेते रही भयरे ताकू किछि न बोलंती केई गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन सुगति कु गति जेबे बड़ लोक करी सेवक लोके किबा कही पारी सेवक लोके किबा कही पारी सेवक लोक किबा कही पारी तेणु आज पात्र मंत्री सभा सदवर्ग समस्ते जानी हूँ गर्भर लक्षण राणीकर गर्भर लक्षण को देखी समस्ते जानी पारुछंती जे आम राणी गर्भवास अच्छा किंतु केही कही पारुनाती कारण बड़ लोक को उत्तर ना बड़ लोक माने सुगति को गति करी पारंती गति को सुगति करी पारंती तेणु बड़ लोक कहिबो बाकी किंतु टुपुरु टापर आरंभ हो गला जानिछ आम राणी मांकर गर्भ लक्षण देखा गलानी तेणु आम राणी मांकर संतान हबो ए कथा समस्ते टुपुरु टापर आरंभ करदेले जे आम राणी मा तो विवाह करिनाती गर्भरे संतान संतति कोठु आसिले तेणु एक कथा विचारी समस्ते आशमित होउछंती सुख ब्रह्मा बोइले हो परीक्षणु मणि श्री भागवत पूर्व पुण्यमय वाणी गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्री मधुसूदन यही मते तई पुणी केते दिन जानते दस मास दस दिन संपूर्ण लिखते दस मास दस दिन संपूर्ण लिखते दस मास दस दिन संपूर्ण लिखते कन्या कृष्ण दशमी जे तिथि गुरुवार अशेषान क्षेत्र पुणी अटे से दिन गोविंद माधव कृष्ण
कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन बाळवन में करण वैधृति जोग कन्या संक्रांति रजे षड़ दिन भोग गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन धीरे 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 राणीकर गर्भ लक्षण देखा गला एवं तापर दस मास दस दिन संपूर्ण होगला से ही दस मास दस दिन रे संपूर्ण परे कन्या कृष्ण दशमी गुरुवार से दिन थाए अश्लेषा नक्षत्र बाळव करण एवं वैधृति जोग कन्या संक्रांति से ही कन्या संक्रांति षड़ दिन भोग जाई रात्र दस दंड रे गोटे पुत्र संतान जन्म हेले तेणु जेतेबेले दस मास दस दिन रे पिलाटी जन्म होगला से पिलाटीर रूप केमिति त्रिपंड कला बदन भयंकर मूर्ति निर्धुम नल प्राय विराजयी ज्योति निर्धुम नल प्राय विराजयी ज्योति निर्धुम नल प्राय विराजयी ज्योति सर्वगुण सुलक्षण गर्ग मुनि बला प्रचंड घोर बदन तेज नरगला गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन आज पिलाटी जेतेबेले जन्म होगला त्रिपंड कला आखिरु तार जेमिति निया बाहरुछि निर्धुम अनल प्राय ज्योति सर्वगण गुण सुलक्षण गर्ग मुनिंकर पुओ आज जेतेबेले भूमि रे पड़गले प्रचंड कुआ कुआ रावटे छाड़देले प्रचंड बेगरे तापरे धीरे धीरे जुबा हवाक लगिले बयस बढ़िया लगला भूमि रे पड़ा मात्रे बर्धमान प्राय कहू कहू दिशिला से नवजुबा प्राय कहू कहू दिशिला से नवजुबा प्राय कहू कहू दिशिला से नवजुबा प्राय सदाशिव वचन के परिवार आन पड़ा मात्रे कुमर हेला बर्धमान गोविंद माधव कृष्ण त्रिमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण त्रिमधुसूदन पांच दिने पंचुआती कूल विधि कले षष्ठी दिने षष्ठी देवी अक्षर लेखिले गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन सप्त दिने उठियारी कराइले नारी बधाई नियमती परिवारी मन सरी गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन एकोईश दिने पुत्र दोली सुआईले काल दमन ता नाम गर्ग आसीदेले गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन आशीष अक्षत देले महामंत्र स्मरी आश्वास मुखे चुंबन देले तो पचारी गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन गोविंद माधव कृष्ण श्रीमधुसूदन एथर पांच दिने पंचुआती कले षष्ठ दिने षष्ठी देवी को आवाहन कले षष्ठी देवी को अक्षर लेखिले सात दिने उठियारी हेला एवं उठियारी सरिबा परे एकोईसी दिने दोली सुआणी कले आउ सेई एकोईसी दिनर नामकरण रे आसी पहुँची जाइछंती गार्गव महर्षि गार्गव महामुनि आसी पहुँची गले पुत्रंकर नामकरण कले पुत्रंकर नामकरण करिदेले आजिठारु ए पुत्रर नाम हब काल दमन तेणु काल दमन दमन नामटिकु बाछी देइदेले तापरे पुत्र मुखरे टिके चुंबन देइदेले आयुष देइदेले अक्षत पकई टिके आशीष देइदेले
आशीर्वाद करदे कौन कले गोपाली की बोले गो धन्य तुम गर्भ जे पुत्र जन्म हेला प्रत्येक बास जे पुत्र जन्म हेला प्रत्येक बास जे पुत्र जन्म हेला प्रत्येक बास आज गोपाली की कहती हे गोपाली आज ये पुत्र को देखी मो मनटा बहुत आनंद आज आम पुत्र नामकरण है ये पुत्र नाम काल दमन आज ठारूला आए बासव देवर गर्व को चूना कर ये बासव भली लगुच इंद्रदेवं भली लगुच तेणु आज मु बहुत खुशी तापर गार्गवा मुनि कौन कहते सुंदर कथा जाणी परवर्त अध्याय आज तो समय इशारा दे तेणु वाणी की विराम दवा टिके प्रभुंकर नाम संकीर्तन करी आज कार्यक्रम को समाप्त करवा जय जय राधे गोविंद हरि बो जय जय राधे गोविंद हरि बो जय राधे गोविंद हरि बो जय जय राधे गोविंद हरि बो जय जय राधे गोविंद हरि बोल जय जय राधे गोविंद हरि बोल राधे गोविंद हरि बोल जय जय राधे।